दोस्तों, ये स्कूल का पीटीआई टीचर लड़कियों को एक्सरसाइज करने के बहाने लड़कियों के साथ गंदी हरकत करता था। तभी ये लड़का इसे देख लेता है तो लड़के को डंडा मारकर यहाँ से भगा देता है। फिर गलत एक्सरसाइज कराने के बहाने लड़कियों को टच करने लगता है और पीछे वाली लड़की को भी जाकर परेशान करने लगता है। तो ये लड़की टीचर को एक जोरदार झापड़ मार देती है। तो टीचर कहता है, तेरी इतनी हिम्मत, तूने मुझ पे हाथ उठाया। तो लड़की कहती है, आप जो इतनी देर से हम लोगों के साथ गंदी हरकत कर रहे हो वो नहीं दिख रहा आपको? तो टीचर कहता है, करता हूँ टच और तुम लोगों को करवाना भी पड़ेगा अगर पास होना है। तो लड़की कहती है, इसका मतलब आप हम लोगों को ब्लैकमेल करोगे, ये सब हमारे साथ नहीं चलेगा। तो टीचर कहता है, बकवास मत कर, जा अपनी क्लास में और जिसको भी फेल होना है वो जाओ अपनी क्लास में। फिर ये सारे लड़का लड़की प्रिंसिपल को कंप्लेन करने के लिए चले जाते हैं।